हम सब वेट कर रहे हैं फायरवर्क्स का, और मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे मंजर क्या है। ये देखिए, ये सारे लोग लाइन में इंतज़ार में बैठे हुए हैं। कुछ इस तरफ है, अच्छा है, और फायरवर्क्स होने वाला है एग्जैक्टली इस जगह। तो जैसे ही अंधेरा होगा फायरवर्क्स स्टार्ट हो जाएगा, तो स्टे ट्यून्ड। अच्छी घड़ियाँ रहती हैं अंधेरा होने में। तकरीबन 9:30 बजे सुनने में आ रहा है कि काम स्टार्ट हो जाएगा। अभी टाइम बज रहा है 9:24, 6 मिनट है अभी, और देखते हैं। आवाज़ें तो आना शुरू हो गई हैं, लोग भी सारे एक्साइटेड हैं, सब अपने ड्रिंक्स लेके यहाँ पे आ चुके हैं। ये देखिए जी मंजर, ओ चले जाएं आप। कोई आधा किलोमीटर आगे आपको लोग ही लोग मिलेंगे चारों तरफ, और हम सब बैठे हुए हैं रेलवे ट्रैक पे। इंटरेस्टिंग राइट? बिल्कुल यहाँ पे फायरवर्क्स होगा। आइए कुछ लम्हे और इंतज़ार कीजिएगा। अंधेरे में अभी अंधेरे में कुछ लम्हे अभी रहते हैं। अंधेरा कुछ ही लम्हों में होने वाला है। अंधेरा हो चुका है, आप देख सकते हैं, लेकिन अभी भी आसमान में थोड़ी बहुत रोशनी है। सब लोग जो है यहाँ आ चुके हैं। दोस्तों थोड़ा इंतज़ार और बस, अब अंधेरा हो चुका है। अब हम सब इंतज़ार कर रहे हैं कि कब जो है वो फायरवर्क स्टार्ट होगा। और लोग देखें आप, ओह माय गॉड, दिस इज़ unbelievable. See how many people we have here. Woo! तो फायरवर्क हो गया ख़त्म। अब हर बंदा जो है अपनी घर की तरफ, तो हम भी चलते हैं अपनी घर की तरफ। और ये था इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन ओहायो में। देखते रहिए स्टडी एंड ट्रैवल विद नमान।